To receive notifications of new vlogs, subscribe and press the bell icon. नए व्लॉग्स के लिए सब्सक्राइब करें और बेल का बटन दबाएं। ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह पिज़्ज़ा रेडी हो गया। उसके स्लाइस करके हमने डिश अप कर दिए माशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबको वेलकम कहते हैं मेरे चैनल पे देसी फूड फ्लेवर्स। आज हम इंशाल्लाह बना रहे हैं होममेड पिज़्ज़ा। ये उसके इंग्रेडिएंट्स हैं, मैं एक एक करके आपको दिखा देता हूँ। बड़ा मज़ेदार बनता है, घर में बनाते हैं, बच्चे भी शौक़ से खाते हैं। यह है जी स्पेशल होममेड टमाटो सॉस, स्वीट कॉर्न, ऑलिव्स यानी जैतून। ये है टॉपिंग्स पिज़्ज़ा के लिए, टमाटो, अनियन और ग्रीन पेपर। ये हमने चीज़ ग्रेट की है, ये भी उसके ऊपर पिज़्ज़ा के ऊपर जाएगी। और ये है जी लैम का कीमा, हमने पहले बना के ये रख दिया है और ये स्प्रिंकल करेंगे पिज़्ज़ा के ऊपर। सो ये बनेगा होममेड देसी स्टाइल पिज़्ज़ा। इस बेकिंग ट्रे में हमने बेकिंग पेपर बिछा दिया है और उसके ऊपर आपको नज़र आ रहा है ये है जी पफ पेस्ट्री। और इसके ऊपर हम अब आपको दिखाते हैं कि किस तरह रेडी करते हैं पिज़्ज़ा को। पफ पेस्ट्री के ऊपर जाएगा जी स्पेशल होममेड टमाटो सॉस और इसको अच्छी तरह लगा देंगे। यह है जी बेस कोट पिज़्ज़ा का। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो कमेंट्स में छोड़ देना है। इसके बाद अब कीमा डालेंगे। अच्छी तरह कीमे को इसके ऊपर डाल देंगे। नेक्स्ट जा रहा है जी स्वीट कॉर्न। ये जो टॉपिंग्स आपको दिखाई है ये हम पसंद करते हैं, आप जो मर्ज़ी इसके ऊपर डाल सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी टेस्ट के मुताबिक। और नेक्स्ट जा रहा है जी ग्रीन पेपर, शिमला मिर्च। और टमाटोज़। नेक्स्ट जा रहा है जी प्याज, अनियंस। और नेक्स्ट है जी ऑलिव्स, जैतून। ये मेरे बहुत फेवरेट होते हैं। लाइक सब्सक्राइब। अब नेक्स्ट जा रहा है जी चीज़। चीज़ के दो फ़ायदे होते हैं, एक तो ज़ाहिर टेस्ट और सेकेंडली पिज़्ज़ा के जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं उनको बाइंड कर देता है। अब जी पिज़्ज़ा हो गया रेडी, इसकी कोटिंग और टॉपिंग्स, और इसको डालेंगे अब ओवन में। अल्हम्दुलिल्लाह ये देखें माशाल्लाह पिज़्ज़ा रेडी हो गया। और अब इसकी करेंगे स्लाइसिंग, आपको दिखाते हैं। ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह पिज़्ज़ा रेडी हो गया। उसके स्लाइस करके हमने डिश अप कर दिए माशाल्लाह। अगर आपको ये व्लॉग अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब लाजमी करना
और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। दुआ में याद रखना। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग पे। अल्लाह हाफिज़।